कली प्रशासन के ज़ायनिस्ट एम्पायर के वेपन आर्सेनल का। एनर्जी नहीं बचेगी इनके पास ट्रांसपोर्ट करने की, ये सब में वेट होता है। और इनके पास वो एनर्जी नहीं है स्वयं के पास, गधों के पास, कि ये इसको एक सीमा के ऊपर लेकर घूम सके। खुद का ही बॉडी वेट नहीं संभाल सकते नालायक। लोहा लेके घूमेंगे गधे, स्टील लेके घूमेंगे। आत्मबल है ऐसा मूर्ख, इसलिए कहा था सात्विक कर्म करो, नहीं सो रहे। थक जाओगे, हाफ जाओगे। दुर्योधन क्यों हारा, दुशासन क्यों हारा? स्टैमिना यूं होता है, थक जाते हैं लोग। ये सब दिखेगा आगे। थोड़ा सा कुछ हुआ तो नींद आ जाती है इनको। ज़ायनिस्ट तामसिक करो भोजन और पूरी एनर्जी खींच लेगा बाहर। और कर्मों से जो तामसिक है उनके तो वैसे ही एनर्जी लेस हो जाती है एक समय के बाद। वो भयावह घमंडी होते हैं, सारा घमंड बाहर आ जाएगा युद्ध में, सारा का सारा। तो ज़ायनिस्ट एम्पायर को हम ये बोल रहे हैं विश्व के, सुनो बेटे। सो कली प्रशासन, दिस इज अ शॉर्ट एड्रेस टू कली प्रशासन, ज़ायनिस्ट एम्पायर रनिंग इन द वर्ल्ड, जो भारत को गुलाम बना के रखे हैं जहाँ, उनकी बात हो रही है। देखो बॉस, you see your decorated weapons like AK-47, carbine Ram-4 rifles, Kalashnikovs, submachine guns, P90, MP7, UZ, hand grenades, rocket launchers, anti-tank rifles, Kal 50, missiles, nuclear missiles, what else? सोचो और क्या है इनके पास? आर्सेनल सोचो, जो भी आर्सेनल है कली प्रशासन ज़ायनिस्ट एम्पायर के पास। टैंक्स, मल्टी टैंक्स, डोर बैटल टैंक्स और इन्फर्मरी बैटल टैंक्स, टी क्लास टैंक्स, रशियन टैंक्स, एंड what else? What is very much common in this? So many rifles, so many things. सर्व भौतिक, सब भौतिक है। इसमें किसमें किसी में भी दिव्यता नहीं है। सबको मास लगता है। विदाउट मास दे कैन नॉट परफॉर्म। मास को क्या लगता है? मास को लगता है वेट, एंड टू ट्रांसपोर्ट वेट यू नीड एनर्जी। एनर्जी इज वेरी लिमिटेड, तो क्या होगा? दे विल बी शॉर्ट ऑफ एनर्जी। तो इतना सारा जो है आर्सेनल, इसको लेके घूमेंगे कैसे? बाद में मोबाइल होने के लिए मोबाइल आर्मी जो रहेगी कली प्रशासन की, ज़ायनिस्ट की, वो गधों पे जाएगी। ये हमारे ही कल की महापुराण का भाग है। यही परम सत्य का भाग है घोर कलयुग का। गधों के ऊपर जब ये कली प्रशासन की जो सेना है ज़ायनिस्ट, ये थक जाएंगे, क्योंकि ये जल्दी थक जाते। सूर्य के नीचे अधिकतर समय तक ये युद्ध नहीं कर सकते। ये सर्व हम कल की महापुराण का हमारा बता रहे हैं। अत्यंत गुप्त। तो ये गधों के ऊपर बैठ के भागेंगे, क्योंकि थक जाएंगे। तो भागेंगे कैसे? अब गधों पे बैठेंगे तो गधों के ऊपर तो गधों की ही तो सवारी करनी होगी ना जी। गधों की सवारी लिखी है
और इसमें चाइनीज आर्मी जो रहेगी, ज़ायनिस्ट जो है, ब्रांच ऑफ ज़ायनिस्ट, वे भी इस प्रकार भागेंगे। चाइनीज बौद्ध जो अधर्म कर रहे हैं, कली प्रशासन ज़ायनिस्ट का पार्ट बन के हत्या करवा रहे हैं, टेररिस्ट अटैक्स करवाते हैं, जो गंदे काम करवा के देश को गुलाम बना रहे हैं। यही होगा जी उनके साथ। हेलो कल्की देव कमिंग, हाय, हाउ आर यू, सी। और क्या होगा जी? P5 मेंबर्स से कुछ सपोर्ट लेंगे भारत पर अटैक करने के लिए। नाकाम यहाँ पे रहेंगे, मार खाएंगे बहुत, भागेंगे। चीन को कई वर्षों पहले वार्न किया रहा हमने, भारत में मत घुसना, बहुत मार खाओगे। आईलिड्स को प्रॉपरली सर्जिकली ओपन करके परमानेंटली आईलिड्स ओपन, आईज ओपन रखेंगे इनकी। पहले ही कली की तरह, बिल्ली की तरह इनकी आंखें होती हैं अधिकतर। जो गंदे काम करते हैं उनकी तो वैसी ही हो जाती हैं, कर्मों से, तामसिक कर्मों से। और भागेंगे। फिर इनके फैमिलीज, वाइव्स, ये सब विधवा हो जाएंगे, क्योंकि ज़ायनिस्ट एम्पायर की जो सेना है ये मार खाएगी, मरेगी। फॉरेन ज़ायनिस्ट एम्पायर की, उनसे, इनके पत्नियों से, बिल्लियों से भी वार्तालाप है हमारी, जहां हम इनको वार्न कर रहे हैं कल की महापुराण में ही, दूर हो जाओ, इसमें भलाई है। एवरीथिंग विल बी डेजर्टेड लाइक दिस, यह भविष्य है। सब भागेंगे, ज़ायनिस्ट दे विल रन। अभी हम बात कर रहे थे कली प्रशासन के सर्व दुष्कर्म का। ज़ायनिस्ट और वो जो देश में गुप्त रूप से IRSS और ऐसे इंटरनेशनल सोसाइटीज़ बन के बंटवारा कर रहे हैं, सेपरेटिस्ट का कार्य कर रहे हैं, टेररिस्ट एक्टिविटीज़ करवाए हैं, जो अन्य फॉरेन एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं हम, जो गुप्त रूप से कईयों नाम से काम करती है और कई गुप्त नाम से काम कर रही है देश में, संस्थाएं बंटवारा करने, सेपरेटिस्ट कार्य कर रहे हैं जो देश में। Listen to me, this is General Kalki speaking from Shambala. Your weapons will be inactive against Sapta Chiranjeevi and me. They are not going to work. Try something else. Don't waste your time and bullets. Save it for the other aggressors against companies. Don't waste it. Your rifles will be inactive against Daiviya Shakti. They are not going to work. This is a very, very humble request. Don't waste your weapons, bullets, because they will not work. They are mere toy weapons against us. हम कल्की देव बोल रहे हैं, धर्म रक्षक, धरा रक्षक, भारत रक्षक, आर्यवर्त रक्षक। तो हम नारायण का वचधारी है। इसमें भला होगा कि अपने कर्म सुधार लो। यह हमारी चेतावनी है ज़ायनिस्ट एम्पायर को, जो भारत में गुप्त रूप से बाहर से राज कर रहा है, गुलाम बनाकर।
and listen. I will be alone. I always come alone. And at such a time when you will be sleeping. I always tell, just the way I exclaimed during the war of Mahabharat. I don't hide anything. I'll come alone. I am always alone. Even after the world ends, I remain. I always will. I always have. This is my dharma. Golok is my dham. Dhara is my pran. Where dharma is protected. And that is why I am here.